Good morning, students. Today we are going to learn 3.4. The title of the poem is The Brook. This is a journey of a small river, very beautiful journey from mountain. It passes through different villages, and this is depicted in this poem. This beautiful journey. I come from haunts of coot and hern. I made a sudden sally and sparkle out among the fern to bicker down a valley. I here stands for the brook. Brook means small river. Come from haunt, a place that one visits often. ऐसी जगह जहाँ कुट और हन, these are the name of birds, वो अक्सर वहाँ जाते हैं. That place is called as haunt. तो ये जो नदी है, तो जहाँ कुट और हन अक्सर विजिट करते हैं, देखने को मिलते हैं, वहाँ से इसकी शुरुआत होती है, ओरिजिन. आई मेक अ सडन सैली, और फिर वो जल्दी से मैं बह जाती हूँ. सडन सैली एंड स्पार्कल आउट अमॉन्ग द फन टू बिकर डाउन अ वैली. और जहाँ थोड़े बहुत प्लांट्स है, पौधे हैं, वहाँ से चमकते हुए मैं आगे बढ़ती हूँ और फिर ऊपर से नीचे की तरफ गिरती हूँ. जो गहरी खाई है वहाँ मैं गिरती हूँ. इन दिस स्टांजा हर्न एंड फन आर राइमिंग पेयर ऑफ वर्ड्स. सैली एंड वैली आर राइमिंग पेयर्स. तो इस तरह से ये जर्नी जो एक छोटे रिवर की है, वो किस तरह से आगे बढ़ती है और किन किन मुश्किलों को पार करते हुए वो आगे बढ़ती है. बाय 30 हिल्स आई हरी डाउन और स्लिप बिटवीन द रिजेस. बाय 20 थॉप्स अ लिटिल टाउन and have half 100 bridges. In this stanza, the poet depicts that the brook passes from 30 hills. जो छोटी छोटी जो छोटी हिल्स हैं, वो नंबर बताए गए. खास तौर से दिस नंबर इज गिवन टू मेक पोएटिक इफेक्ट्स. तो ये छोटे छोटे 30 हिल्स में से बहुत ही जल्दी से निकल जाती है. खुद ये जो नदी है वो अपनी जो जर्नी है वो हमें बता रही है. तो छोटे छोटे पहाड़ों में से 30 छोटे पहाड़ों में से वो जल्दी से ही आगे निकल जाती है, जल्दी नीचे आ जाती है. और स्लिप बिटवीन द रिजेस. रिजेस मीन्स लॉन्ग नैरो हिल्स, जहाँ छोटे पहाड़ों की वजह से बहुत कम जगह होती है बहने के लिए. तो इन इन छोटी रिजेस के बीच में से मैं बहुत ही जल्दी आगे निकल जाती हूँ. बाय 20 थॉप्स. थॉप्स मीन्स villages. In old English, थॉप्स मीन्स विलेज. तो 20 गाँव में से और कुछ छोटे लिटिल टाउन एंड हाफ 100 ब्रिजेस. कुछ छोटे शहरों से होकर और कई सैकड़ों
पुलों के नीचे से मैं बहती हूँ। In this stanza, down and town are rhyming pair of words. Ridges and bridges is second pair. You understood how the brook makes its journey, and from where it begins and how it comes down. Till last by Philip's farm I flow to join the brimming river. For men may come and men may go, but I go on forever. और ये जो सफ़र है नदी का, वो कई पहाड़ों के बीचों से, छोटे पहाड़, उसके बाद कई गांवों में से, कई छोटे छोटे शहरों से, और कई सैकड़ों पुल के नीचे से बहते हुए आगे बढ़ती है। और फिर वहाँ एक सर फिलिप्स, उनका एक फार्म है, खेत है, तो उसके वहाँ से वो बहती है, आगे निकलती है। और आगे निकलने के बाद मैं जहाँ ब्रिमिंग रिवर मीन्स वेयर द फ्लो ऑफ वाटर इज़ वेरी मच, वो वहाँ ओवरफ्लो की तरह कंडीशन होती है। और वहाँ फिर बड़े, उसका जो रूप है वो बदलता है और वो बड़ी नदी में नदी बन जाती है। टू जॉइन द ब्रिमिंग रिवर। In this stanza, poet also tell us truth or wanted to give us message. लोग दुनिया में आते हैं, आते रहेंगे और जाते रहेंगे। यहाँ आना और जाना मीन्स बर्थ एंड डेथ। लोग पैदा होते रहेंगे और मर भी जाएंगे। बट आई गो ऑन फॉर एवर, लेकिन मैं हमेशा आगे ही बढ़ती रहूँगी। तो ये दर्शाता है कि नदी जो है वो हमेशा ज़िंदा रहने वाली है। लोग तो आएंगे, पैदा होंगे, मर जाएंगे, लेकिन मैं हमेशा ज़िंदा रहती हूँ। तो ये मैसेज पोएट, ये भी एक इम्पोर्टेंट मैसेज पोएट इस कविता के ज़रिए देना चाहता है। I chatter over stony ways in little shops and trebles. I bubble into aiding bays. I babble on the pebbles. Chatter, it is sound made by the river or river water when there is collision between some stones and this running water, flowing water, in little shapes and trebles. तो कुछ अलग अलग शेप्स के पत्थर भी होते हैं, कुछ शार्प होते हैं। तो एक चैटरिंग वॉइस तब निकलती है। कभी कभी मेरा पानी, एक ब्रुक कहती है, कभी कभी मेरा पानी वो सर्कुलर मूवमेंट में घूमता है जहाँ बेज होते हैं, और वहाँ बबल भी क्रिएट होते हैं। और जहाँ और कुछ राउंड छोटे छोटे पत्थर होते हैं, तो उनसे टकराने के बाद बैबलिंग साउंड भी निकलता है। तो ये चैटर एंड बैबल, दीज आर साउंड। इन दिस स्टांजा, वेज एंड बेज आर राइमिंग पेयर ऑफ वर्ड्स, ट्रिबल्स एंड पेबल्स। This is another pair of rhyming words.
With many a curve my banks I fret, by many a field and fallow, and many a fairy foreland set with willow weed and mallow. तो मेरा ये जो पानी है तो बहते बहते अलग अलग शेप्स भी बनाता है, कभी कभी कर्व शेप बनाता है। तो ये जो पानी होता है, कभी कभी जो नदी के किनारे है तो पानी के टकराने की वजह से जो किनारे हैं वो वियर आउट होते हैं। और इस तरह से मैं आगे बढ़ती हूँ। कई खेतों में से कई बार खेत के बाजू से मैं आगे बहती हूँ और बहते बहते ऐसी जगह आ जाती हूँ, मेरी फेरी फोरलैंड सेट। एक ऐसी जगह जिसे हम नेचुरल ब्यूटी, सीनिक प्लेस कह सकते हैं, विच इज़ वेरी ब्यूटीफुल, नेचुरली वेरी ब्यूटीफुल, दैट लुक्स लाइक एन एंट्रेंस टू फेरी लैंड। जैसे कोई हम परियों के प्रदेश में पहुंच गए हैं और उसके दरवाजे तक पहुंच गए हैं। तो तो इस तरह का नज़ारा भी कभी कभी देखने को मिलता है। इट इज़ दैट लैंड, फोर लैंड मीन्स फेरी लैंड, मीन्स naturally very beautiful place with flowers, plants, trees, water। वहाँ पे with willow weed and mallow, so willow weed and mallow the name of the plant and flowers। तो वहाँ जो गेट है वो कई प्लांट से, कई फूलों से सजा हुआ है। तो इस तरह से ये जो मेरी जर्नी है आगे बढ़ती है। कई सुंदर जगहों से मैं आगे बढ़ती हूँ। I chatter, chatter as I flow to join the brimming river, for men may come and men may go, but I go on forever। Chatter is, it is a sound made by the flow of water। जब ये छोटी नदी बड़ी नदी से मिलती है, जहाँ पानी का बहाव बहुत ज़्यादा हो, ओवरफ्लो जहाँ अभी, तो वहाँ एक अलग ही साउंड निकलता है जिसे चैटर कहा गया है। अगेन द पोएट used his lines because he wanted to give message from this poem that men men are transient, men may come and men may go, but I go on forever। it shows that the river is eternal। नदी कभी हमेशा ही बहते बहते रहने वाली है। लोग आते रहेंगे, जाते रहेंगे, पैदा होते रहेंगे, मरते रहेंगे, लेकिन मैं हमेशा ही जिंदा रहूंगी और बहते रहूंगी। थैंक यू स्टूडेंट्स।